Hello dear students, hope you are all fine. Today we are going to do the summary of the poem Palanquin Barriers in your offline class. So here we start. Summary of the poem Palanquin Barriers written by Sarojini Naidu. This poem is in the form of a song sung by a group of palanquin bearers. ये एक सॉन्ग है, फोक सॉन्ग है जो कौन गा रहे हैं, जो उस पालकी को उठा रहे हैं. They go singing their song while they are carrying the bride to her husband's house. वो ये गाना तब गाते हैं जब वो उस दुल्हन को उस पालकी में उठाकर उसके हस्बैंड के घर ले जा रहे हैं. इन देयर सॉन्ग, अपने गाने में वो क्या कर रहे हैं, दे डिस्क्राइब, वो बता रहे हैं, हाउ द ब्राइड लुक्स एज शी इज़ बीइंग कैरीड. ब्राइड कैसी दिखती है जब हम उसको इस पालकी में बिठाकर उसके इन-लॉज के घर ले रहे हैं, उसके हस्बैंड के घर ले रहे हैं. द पोइम इज़ मेयरली अ कलेक्शन ऑफ डिफरेंट सिमिलीज यूज टू डिस्क्राइब द ब्राइड. एक्चुअली जो ये पोइम है ये क्या है, ये कलेक्शन है अलग अलग सिमिलीज की. सिमिलीज होता है जिसको हम कंपेयर करते हैं टू डिस्क्राइब द ब्राइड. हम दुल्हन को डिस्क्राइब करने के लिए, दुल्हन का विवरण देने के लिए कि दुल्हन कैसी दिखती है, तो इसलिए हमने कुछ सिमिलीज इस्तेमाल किए हैं जब वो पालकी में बैठी हुई होती है. देयर आर 12 लाइन्स इन द पोइम एंड 7 ऑफ दीज आर इन द फॉर्म ऑफ सिमिलीज. इस पोइम में 12 लाइनें हैं जिसमें से 7 लाइनें जो हैं उसमें सिमिलीज ही दिए गए हैं कि दुल्हन कैसी दिखती है, वो कैसी लगती है. दे आर, और वो कौन कौन से हैं. शी फर्स्ट है, शी स्वेज लाइक ए फ्लावर इन द विंड ऑफ अवर सॉन्ग. जैसे फूल जब हवा आती है ना, फूल कैसे हल्का हल्का से कभी दाएं कभी बाएं घूमता है, उसी को स्वे बोलते हैं. तो इस तरह से वो दुल्हन जो है पालकी में बैठकर कभी दाएं कभी बाएं हल्के से इधर उधर हो रही है. शी स्किम्स लाइक ए बर्ड ऑन द फोम ऑफ ए स्ट्रीम. और ऐसे लगता है जैसे वो उड़ान भर रही है और टच छू करके उस झाग को, पानी में जो झाग आ रहा है उसको छू के फिर से आसमान में उड़ रही है, कभी ऊपर कभी नीचे. शी फ्लोट्स लाइक ए लाफ फ्रॉम द लिप्स ऑफ ए ड्रीम. और ऐसे लग रहा है जैसे ख्वाब में कोई, सपने में कोई हंस रहा होता है, उसी तरह वो उस सपने में तैर रही है, फ्लोट हो रही है. वी बेयर हर अलॉन्ग लाइक ए पर्ल ऑन ए स्ट्रिंग. और हम उसको कैसे उठा रहे हैं, जैसे धागे में मोती पिरोए जाते हैं, मतलब बिल्कुल हल्के हल्के से. एंड शी हैंग्स लाइक ए स्टार इन द ड्यू ऑफ अवर सॉन्ग. और वो ऐसी लगती है जैसे वो हमारे एक तारे की तरह हैंग हो रही है, दिख रही है, चमक रही है, जैसे हमारे गाने में वो शबनम की तरह है. ठीक है. शी स्प्रिंग्स लाइक ए बीम ऑन द ब्रो ऑफ द टाइड. और वो ब्रो ऑफ द टाइड मीन्स लहरों की चोटी, लहरें जब ऊंचा उठती हैं तो उसमें जब बिजली, जब सूरज की रोशनी टकराती है तो वहाँ से चमक आती है, तो इसी तरह वो भी वैसे ही चमक रही है. शी फॉल्स लाइक ए टीयर फ्रॉम द आइज ऑफ अ ब्राइड. और वो कैसे गिरती है, जैसे एक दुल्हन की आंखों में से जैसे आंसू गिरते हैं, उसी तरह वो अंदर से टूट रही है. मीन्स देयर इज़ some of these similes are quite clear as falls like a tear from the eyes of a bride. Others are very abstract as floats like a laugh from the lips of a dream. कुछ तो बिल्कुल सिंपल से हैं, जैसे फॉल लाइक ए टेयर, जैसे उसके आंखों में से आंसू आ रहे हैं, लेकिन कुछ जो है वो थोड़े से टफ से हैं, जैसे फ्लोट्स लाइक ए लाफ फ्रॉम द लिप्स ऑफ अ ड्रीम. इन दीज टू सिमिलीज वी हैव मिंगलिंग ऑफ द टू इमोशंस ऑफ जॉय एंड सारो. इस पोइम में हमें दो चीज़ें दिखाई देती हैं, एक जॉय भी है, इमोशंस ऑफ जॉय भी हैं और सारो भी हैं. There is sorrow in the bride's heart because she is leaving her parents. वो यहाँ पर इसमें पोइम में इस तरह से इसमें दो इमोशंस दी गई हैं, जॉय एंड सॉरो का. देयर इज़ सॉरो इन द ब्राइड्स हार्ट बिकॉज शी इज़ लिविंग हर पेरेंट्स. इसमें दुल्हन के दिल में अंदर से दुख है, क्योंकि वो अपने घर को छोड़कर, अपने पेरेंट्स को छोड़कर जा रही है. एंड देयर इज़ अ जॉय एट द प्रोस्पेक्ट ऑफ न्यू लाइफ विद हर सोलमेट. और ये खुशी भी है कि अब उसका नए जीवन की शुरुआत अपने सोलमेट के साथ, अपने हस्बैंड के साथ, बेटर हाफ के साथ शुरू होने जा रही है. तो द ब्यूटी ऑफ द पोइम लाइज इन दीज सिमिलीज. और ब्यूटी जो है इस पोइम की जो खूबसूरती है वो हमारी इस सिमिलीज में लाई करती है, जो भी इसमें हमारी सिमिलीज दी गई हैं कि दुल्हन जब एक पालकी में बैठी होती है, किस उतार चढ़ाव से वो
चल रही होती है, कहाँ कभी वो अपने पेरेंट्स के बारे में सोचती है तो वो सॉरो है, और कभी वो अपने आने वाले नए कल के बारे में सोचती है तो तब वो खुश होती है। ठीक है, तो दिस इज़ द पोएम पेलिंक्वियन बेरियस, समरी ऑफ द पोएम। अब हम इसका सेंट्रल आइडिया पढ़ेंगे। दिस पोएम इज़ इन द फॉर्म ऑफ ए फोक सॉन्ग। ये जो पोएम है एक्चुअली ये फोक सॉन्ग है, जैसे लोग गुनगुनाते रहते हैं घरों में, शादियों में, तो उसको बोलते हैं लोक संगीत, लोकगीत बोलते हैं। जैसे हम लोग कश्मीरी में कश्मीरी सॉन्ग्स गाते हैं शादियों पे, उस तरह से उन्होंने वो फोक सॉन्ग गाया था। इट हैज़ बीन संग बाय अ ग्रुप ऑफ पेलिंक्वियन बेरियर्स। और ये कौन गाते हैं? जो वो पेलिंक्वियन बेरियर्स होता है उनका जो ग्रुप होता है, जो उस पालकी को उठा रहे होते हैं। In their song they describe how a bride looks as she is being carried in a palanquin to her husband's house. इस पोइम में, इस सॉन्ग में वो डिस्क्राइब कर रहे हैं, वो ये बता रहे हैं कि दुल्हन जब पालकी में बैठी होती है, अपने पीहर जा रही होती है, अपने ससुराल जा रही होती है, अपने हस्बैंड के घर जा रही होती है, तो उसकी फीलिंग्स कैसी हैं, वो कैसी लगती है। द पेलिंक्वियन बेरर्स गो सिंगिंग ऑन देयर वे। पेलिंक्वियन बेरर्स पूरे रास्ते ये गुनगुनाते गाते जा रहे हैं। इन देयर सॉन्ग दे मेक यूज़ ऑफ मैनी सिमलीज टू डिस्क्राइब हाउ द ब्राइड लुक्स। और अपने इस सॉन्ग में वो बहुत सारी सिमलीज का इस्तेमाल करते हैं ब्राइड को डिस्क्राइब करने के लिए, ब्राइड को दिखाने के लिए कि वो कैसी दिखती है। सम ऑफ दिस सिमलीज आर वेरी कंक्रीट। कुछ जो हैं इसमें काफ़ी कंक्रीट टाइप के हैं, जैसे शी फॉल्स लाइक ए टेयर फ्रॉम द आइज ऑफ ए ब्राइड, एंड सम सिमलीज आर वेरी एब्स्ट्रैक्ट एज शी फ्लोट्स लाइक ए लव फ्रॉम द लिप्स ऑफ ए ड्रीम। The beauty of the poem lies in these similes. Otherwise, the poem has no thematic core. इसमें बोलते हैं कि इसमें जो सिमिलीज दी गई हैं सारी खूबसूरती उसी पोएम में है, नहीं तो इस पोएम में कोई थीम ही नहीं है। थीमेटिक कोर नहीं मतलब कोई रिदम नहीं है, कोई थीम नहीं है अगर इसमें सिमिलीज नहीं होते तो। ठीक है, तो दिस इज़ द सेंट्रल आइडिया ऑफ द पोएम एंड दिस इज़ द समरी ऑफ द पोएम. Go through this and note this down. Till then, take care, stay home, stay safe.